हेलो फ्रेंड्स, मेरे स्टार बाइक्स यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हमारे पास आई है एक एंटार्क स्कूटी। ये BS6 वेरिएंट है, BS6 FI वेरिएंट है। तो दोस्तों, ये गाड़ी ज़्यादा चली भी नहीं है। ये गाड़ी मात्र एक 15,000 से 15,500 तक चली है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, इसकी इंजन में बहुत गंदा साउंड आ रहा है। चलिए आपको स्टार्ट करके इसमें इंजन का साउंड सुनाएंगे। और दोस्तों, आप इस गाड़ी का आवाज़ सुन लिए हैं, और कस्टमर जो चाहते हैं वो शोरूम में नई गाड़ी का जैसे साउंड आता है वैसा आप बना के दीजिए बोल के गए हैं। तो दोस्तों, इसमें अच्छे से काम करने के लिए हम इसका इंजन बाहर निकाल के इसमें जो भी प्रॉब्लम है, जो भी डिटेल्स में को चेक करके ऑनेस्ट रिव्यू इसके ऊपर बनाएंगे। तो चलिए दोस्तों, काम स्टार्ट करते हैं। इसका क्लच कवर निकाल के मैं इसका क्लच नट वगैरह सब चेक कर चुका हूँ। इधर कुछ भी मेरे को प्रॉब्लम नहीं दिखा है। तो काम में आगे बढ़ते हैं, हम लोग इसका हेडबोर्ड निकाल लेते हैं। चलिए इसका हेडबोर्ड निकालते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैं इसका हेडबोर्ड बाहर निकाला हूँ और इसको खोलने के बाद मैं इसको चेक किया। इसका पिस्टन 100% सही कंडीशन में है और इसका क्रैंक शाफ्ट भी 100% सही कंडीशन में है। कुछ भी प्रॉब्लम मेरे को अभी भी नई सेटिस्फाइड प्रॉब्लम नहीं मिला है। इसका मैग्नेट कवर खोल के देखेंगे, कुछ प्रॉब्लम रहेगा तो उधर चेक करेंगे। तो चलिए दोस्तों, इसका मैग्नेट कवर खोल लेंगे। दोस्तों, मैग्नेट कवर खोलने के बाद इसका मेरे को प्रॉब्लम मिल गया। हम देख सकते हैं इसका वर्नियर क्लच का नट है वो लूज़ हो चुका है। ये वाशर में इसका लॉक वाशर है, ये भी लूज़ होकर इसमें आवाज़ कर रहा है। देखिए, और इसका आवाज़ सुनिए। सिर्फ एक नट लूज़ होने से इंजन में कितना गंदा साउंड आता है आपने इस वीडियो में देख लिया। तो चलिए दोस्तों, इस नट को टाइट करके जल्दी से इंजन फिटिंग करना स्टार्ट करेंगे। और दोस्तों, हमने इसका क्लच नट को, वन वे क्लच के नट को अच्छे से लॉक कर लिया है। और इसका ये लॉक वाशर आता है, इसको भी हमने अच्छे से लॉक करके इसको फिटिंग कर चुके हैं। और दोस्तों, ये हम देख सकते हैं इसकी ये TVS की ओरिजिनल पैकिंग किट है और इसका प्राइस जो है 399 रुपीज़ है। और इसका इंजन का पूरा पार्ट्स हम लोग इसका अच्छे से वॉश करके हमने रख लिया है। अभी इसका फिटिंग चालू करते हैं। चलिए दोस्तों, इसका फिटिंग स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, ये वीडियो देख के आप सोच रहे होंगे कि सिर्फ मैग्नेट का नट टाइट करने से पूरा काम हो सकता था, हेडबोर्ड तो बेकार में निकाल दिया बोल के सोच रहे होंगे। और दोस्तों, जब ये गाड़ी की इंजन में इतना गंदा साउंड आ रहा था, मैं कस्टमर को बताया कि क्रैंकशाफ्ट और पिस्टन का भी मेरे को डाउट मार रहा है, तो वो आसानी से मान चुका था। इसीलिए आपके गाड़ी में भी कुछ ऐसा साउंड आएगा, सर्विस सेंटर में इधर उधर आप लेके जाएंगे तो आपका 10-12 हज़ार फालतू में ना जाए। और कोई लोकल मैकेनिक देख रहा है तो उसको भी एक आइडिया मिल सकता है, उसको भी काम करने में आसानी हो सकती है। इसीलिए मैं आपको डिटेल में वीडियो बना रहा हूँ, वरना मैं तो हेडबोर्ड फिट करके भी एडिट करके आपको दिखा सकता था। मैं एक ऑनेस्ट रिव्यू देने के लिए आपको पूरा डिटेल में वीडियो बनाया हूँ। मेरे को ज़्यादा से ज़्यादा 1-2 पैकिंग एक्स्ट्रा लगा है इसमें। मेरा ये रेगुलर कस्टमर है, मैं इसको डाल के तो पैकिंग डाल के क्लीन से फिटिंग करके दे दूँगा। तो दोस्तों, वीडियो इधर तक अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आगे का वीडियो आप म्यूज़िक में एंजॉय कीजिए, और लास्ट में आपको गाड़ी का साउंड भी सुनाऊंगा। चलिए दोस्तों। Take you home with me.
get what you're saying. All of these games you're playing. Can't bother reading your message. No, I'm not here for your show, wasn't asking. But I've been quitting what you're taking. I've been sipping cause I'm making no regrets, I'm not insistent. Just go and be what you were, I'm not missing you, yeah. I'm backing down with all this shit you told me. Just regretting that I met you, damn you hold me down. All my fortune's just been wasted or gone. Oh, you made me feel alone. You thought there's a cure, I went and let you be. Now I know for sure I don't wanna take you home